بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال الله تبارك وتعالى وأنذر عشيرتك الأقربين وقال تبارك وتعالى فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين صدق الله العظيم. عزیز دوستو اور پیارے ساتھیو, یہ مجلس جس میں آپ بیٹھے ہیں یہ اللہ کے فضل و کرم سے بڑی ہی بابرکت مجلس ہے. ان مجالس میں آنا, یہاں جو باتیں کہی جاتی ہیں اسے سننا, اے میرے دوستوں عبادت ہے. اور میں پہلے بھی کئی مرتبہ بتا چکا ہوں کہ عبادات میں سب سے چھوٹی کی عبادت اللہ تعالیٰ نے جو فرض کی ہیں وہ عبادات ہیں. اس کے بعد نفل عبادات ہیں. نفل عبادات کئی ہیں, نماز ہے, روزہ ہے, حج بھی نفل ہے. اگر آدمی پہلے کر چکا ہے تو اس کے لیے دوسری مرتبہ نفل ہے. اس طریقے سے مختلف عبادات ہیں, اس میں نفل ہے. ان عبادات میں یعنی نفل عبادتوں میں سب سے چھوٹی کی عبادت کون سی ہے؟ علم حاصل کرنا. علم حاصل کرنا نفل عبادتوں میں سب سے چھوٹی کی عبادت ہے. اور خاص طور پر جس ماحول میں ہم اور آپ ہیں, جس مرحلے سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں, اس مرحلے میں ہم مسلمانوں کو دین کا علم حاصل کرنا چاہیے, اپنے بچوں کو سکھانا چاہیے. چونکہ جب مسلمان علم حاصل کرتا ہے, وہ اپنا دین دیکھتا ہے, تو وہ اپنی وقت, اپنی طاقت, اپنا وزن پہچانتا ہے. اگر آدمی علم سے کورا ہو وہ اپنے آپ کو نہیں پہچانتا. اگر آدمی علم جانتا ہے, ہم کون ہیں, ہمارے کیا کارنامے ہیں, یہ پڑھا ہے, دیکھا ہے, تو خود بخود اس کے اندر ایک آگ پیدا ہوتی ہے, ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے, جو اسے اچھے اچھے کام, بڑے بڑے کام کرنے پر ابھارتا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں سارے ہندوستان میں برہمن ہیں جن کے اندر تعلیم, ایجوکیشن 99% ہیں, اور ہندوستان کے بڑے بڑے مناصب, بڑے بڑے پوسٹ میں لوگ فائز ہیں. کیسے؟ ان کے پاس بھی وہی عقل ہے, ہم لوگوں کے پاس بھی وہی عقل ہے. کیسے ان لوگوں کے اندر یہ جذبہ؟ وجہ یہ ہے کہ وہ لوگ اپنے گھروں میں اپنے بچوں کو یہ سمجھاتے ہیں, یہ تعلیم دیتے ہیں کہ ہم اونچی نسل کے ہیں, ہم فلاں خاندان کے ہیں, ہم ایسے ہیں, ہم ویسے ہیں. تو بچہ جو بچپن سے سنتے آتا ہے, اس کے اندر خود بخود ایک جذبہ پیدا ہو جاتا ہے, اندر سے ایک طاقت پیدا ہو جاتی ہے, جو اسے بڑا آدمی بننے پر ابھارتی ہے, وہ بڑا سوچتا ہے. لیکن ہم مسلمان, حالت ہماری ایسی ہے کہ ہماری سوچ بالکل نیچلی ہو گئی ہے, بالکل نیچے کا سوچتے ہیں. کوشش ہوتی ہے کہ 5-6 ہزار مہینے کما لیں, جی چند پیسے مہینے کما لیں, چند کام کر لیں, بچے بیٹیوں کی شادی ہو جائے, بس خلاص. ایسی سوچ ہے ہماری. اللہ تعالیٰ میرے دوستوں نیت کے اعتبار سے دیتا ہے, سوچ کے اعتبار سے عطا کرتا ہے. سوچ بڑی رکھیے, آپ کا سوچنے کا معیار اونچا ہونا چاہیے, تو اس کے اعتبار سے آپ کی زندگی ہوگی, اس کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ آپ کو دے گا. تو ہم مسلمان, مسئلہ یہ کھڑا ہو گیا ہے کہ ہم مسلمانوں کو ہم کون ہیں نہیں معلوم. یہ جاننے کے لیے ایک ہی طریقہ ہے, دوسرا کوئی اور طریقہ نہیں. اور وہ طریقہ کیا ہے؟ دینی تعلیم حاصل کریں, دین جانیں, دین پڑھیں, مسلمانوں نے کیا کیا کام کیے ہیں تاریخ پڑھیں, تب جا کر ان کے اندر وہ کیفیت, وہ جذبہ پیدا ہوگا, جب جا کر وہ بڑے کام کریں گے. سمجھے آپ؟ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ منسٹر کا بیٹا منسٹر, جی چمبار کا بیٹا چمبار. کیوں؟ کیونکہ بچپن سے وہی چیز دیکھ رہا ہو, وہی ماحول میں پلتا بڑھتا ہے, دیکھتا ہے کہ باپ چمباری کر رہا ہے, بچپن سے چپل سی رہا ہے, وہی دیکھتا ہے, اسی اعتبار سے بنتا ہے وہ وزیر. گھر میں وہی باتیں ہوتی ہیں, وزارت کی باتیں ہوتی ہیں, تو وہ بڑا ہوتا ہے تو وزیر بنتا ہے. وہی دونوں بچے, وہی عقل ہے, وہی خون ہے, وہی دماغ ہے, وہی طاقت ہے, لیکن
फर्क कहां है? सोचने में फर्क है। ये सोचने में फर्क है, मेंटालिटी में चेंज कब आएगी? जब आदमी इल्म हासिल करता है। इसीलिए अगरचे कि हम मुसलमानों के पास इल्म हासिल करना, उसके फजाइल, उसकी कई चीजें हैं, लेकिन ब्राह्मणों के पास इल्म हासिल करना क्या है? बहुत बड़ी चीज है, बड़ी इज्जत करेंगे वो लोग। आप देखेंगे किताबों की, तालीम की, तालीम सिखाने वाले की बहुत इज्जत करेंगे, बल्कि खुदा के हद तक पहुंचाएंगे, क्योंकि वो इल्म की अहमियत जानते हैं। तो इल्म जो सिखाता है उसकी अहमियत भी जानते हैं। हम लोगों के पास, हमारे स्कूल, हमारे मुअल्लिमीन, हमारे तालीम देने वाले सब क्या हैं? इल्म की अहमियत नहीं जानते। एक जमाने में पढ़ते थे, लेकिन अब पढ़ते हैं सिर्फ कमाने के लिए। अब जो आदमी कमाने के लिए पढ़ता है, वो आदमी कभी भी फलाह नहीं पाएगा। कमाने के लिए पढ़े ये आदमी कुछ भी नहीं पढ़ सकता। आदमी इल्म के लिए इल्म पढ़े, कमाने के लिए नहीं, इल्म हासिल करने के लिए पढ़े। कमाना तो एक जिंदगी का एक हिस्सा है, एक पार्ट है। जिंदगी में इसके अलावा कई और हिस्से हैं, कई और पार्ट हैं। सिर्फ एक पार्ट के लिए पढ़े आप, कुछ भी फायदा नहीं होगा। पढ़े तो आप अपनी पूरी जिंदगी बदलाने के लिए पढ़े, जिंदगी के मुख्तलिफ पहलू, मुख्तलिफ पार्ट चेंज करने के लिए पढ़े, तो आपको बाकायदा इस इल्म से जो है फायदा हासिल होगा। बहरहाल ये बातें थी जो है इसका ताल्लुक तमहीद से था। अब चले असल मौजू की तरफ। हम गुज़िश्ता के मजलिस में, चूंकि सीरत की मजलिस है, गुज़िश्ता के मजलिस में हमने क्या देखा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत के सरगर्मियां शुरू करते हैं। नबी कैसे बनते हैं? वही का सिलसिला फिर दोबारा कैसे शुरू हुआ? वो क्या आयतें नाजिल हुई और आयत के अंदर क्या हिदायत, क्या तालीमात, क्या इरशादात, क्या डायरेक्शन थे, ये हमने देखे। और बात हमारी कहां रुकी थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुफिया दावत करते हैं, छुप छुप कर दावत करते हैं, कई बड़े लोग इस्लाम कबूल करते हैं, उसमें से अबू बकर हैं, उसमें से बिलाल हबशी हैं, उसमें से सुहैब रूमी हैं, उसमें से अब्दुल्लाह बिन मसूद हैं। बड़े बड़े हस्तियां जो आगे चलकर बनी, वो इसी मरहले में इस्लाम कबूल करती हैं। इब्न हिशाम ने तकरीबन इस दावती मरहले में, यानी खुफिया दावती मरहले, छुप छुप कर दावत करने के मरहले में 40 लोग इस्लाम कबूल किए थे। 40 लोग इस्लाम कबूल किए थे। ये 40 लोग कैसे थे? सबसे बड़ी खसूसियत इन लोगों की ये थी कि ये हर कबीले से थे, किसी एक कबीले से नहीं थे, बल्कि मक्के के अंदर जो बड़े बड़े कबायल थे, इसमें से दो, फुला कबीले में से दो, जुमही कबीले में से दो, मखजूम कबीले में से दो, यहां से तीन, वहां से चार, इस तरीके से पूरे कबीलों में से लोग इस्लाम कबूल किए। उसके बाद हमने ये भी देखा था गुज़िश्ता मजलिस में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हेडक्वार्टर्स नसीब होता है, और किसका घर था? अरकम बिन अबी अरकम, इनका घर सफा की पहाड़ी के पास था, और वो थोड़ा ऊंचे इलाके में था। इस एतबार से लोगों का रेल फेल, लोगों का आना जाना कम था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जगह को इख्तियार किया अपने दीनी सरगर्मियों के लिए। लोगों को दरलाया जाता था, तालीम देते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तौहीद की तालीम, नमाज की तालीम। और ये भी बता चुका हूं मैं कि नमाज नाजिल हो गई थी, नमाज कैसे पढ़ें, वजू कैसे करें, ये जिब्रील आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिल्कुल शुरू के दौर में सिखा दी। तो शुरू के दौर के मुसलमान, यानी नबी बनने के 3 साल तक मुसलमान खुफिया दावत करते रहे, और पहाड़ के घाटियों में छुप छुप कर कुरान की तिलावत, छुप छुप कर नमाज पढ़ा करते थे। और ये मरहला मेरे दोस्तों ज्यादा कठिन नहीं था, क्योंकि छुप छुप कर जो आदमी बात सुनता उसे बात सुनाते, जो मुखालफत करता उसे अपने दामन को बचा लेते। हाँ, इसका मतलब ये नहीं कि कुरैश बिल्कुल बेगाने थे, उनको इल्म नहीं था, नहीं, उनको बातें पहुंच गई थी कि मोहम्मद जो है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कुछ नए नए बातें कह रहा है, लेकिन इन लोगों ने कोई सीरियस नहीं लिया मौजू को। वो लोग समझे कि हो सकता है इससे पहले कई लोग थे जो तौहीद की चंद बातें करते थे, वैसे कैटेगरी में हो सकता है ये मोहम्मद हो, ये सोचकर वो लोग मसले को थोड़ा आसान से लिए। इस वजह से इन लोगों ने क्या नहीं किया, डटकर मुखालफत नहीं की। जैसे ही 3 साल गुजरे, और मेरे दोस्तों ये 3 साल में जो लोग इस्लाम कबूल किए हैं, इस पर आप गौर करेंगे तो इसमें क्या है, कोई कबीले का सरदार नहीं है, ना कोई छोटी का मालदार है। मालदारों में सिर्फ अबू बकर एक है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुराने दोस्त थे,
वरना उलमा ने ये 40 लोगों को तीन हिस्सों में तकसीम किया। इसमें तीन कैटेगरी के लोग थे, यानी तीन कैटेगरी के सहाबा थे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहले पहले इस्लाम कबूल किए। सबसे पहले लोग जो पाकीजा नफ्स वाले थे, जो पाक फितरत थे, जो नेचुरली नेक थे। नेचुरली बस लोग नेचुरली नेक होते हैं, होते नहीं होते, कुदरती तौर पर नेक होते हैं। वो हो सकता है आदमी अमेरिका में लास वेगास में पैदा हो, लॉस एंजलिस में पैदा हो, या फिर जो है दुनिया के कोई जंगल में पैदा हो। कुदरती तौर पर बाज़ लोगों को अल्लाह ताला चंद अच्छे अखलाक दे देता है, कुदरती तौर पर अच्छे रहते हैं। ऐसे लोग बहुत जल्दी हक कबूल करते हैं, बहुत जल्दी इस्लाम में आ जाते हैं। इसीलिए आज के इस दौर में अगर कोई आदमी इस्लाम कबूल करता है तो हम इस आदमी पर बिल्कुल उम्मीद रख सकते हैं कि आदमी वाकई पाक फितरत का है। चूंकि माहौल ऐसा नहीं है कि एक आदमी को इस्लाम की तरफ खींचे, या फिर मजबूर नहीं है वो, उसके दोनों हाथ खुले हैं, मैदान खुला है, बुराइयों का अंबार एक तरफ, ऐसे जंगल में बुराइयों के एक आदमी इस्लाम की तरफ मायल होता है तो जरूर भी जरूर इसके नफ्स के अंदर वो पाकीजगी बाकी है, वो नेकी बाकी है जो इसे इस्लाम कबूल करने पर उभारी, इसमें कोई शक नहीं। तो उस जमाने में बिल्कुल वही माहौल था। तो सबसे पहले किस्म के लोग जो फितरी तौर पर अच्छे थे, अबू बकर सिद्दीक जैसे बताया मैं, फितरी तौर पर अच्छे आदमी, नेक अखलाक जी। इसका गलत मतलब नहीं लिया जाए, अगर आदमी अगर फितरी तौर पर अच्छा नहीं है, माहौल उसका अच्छा नहीं है, सोच उसकी अच्छी नहीं है, अखलाक अच्छे नहीं है, तो इस्लाम उसे ट्रिम करती है। इस्लाम की तालीमात जो हैं क्यों हैं, एक आदमी उसके पास नेचुरली अच्छे अखलाक नहीं है, या फिर उसके पास कुदरती तौर पर वो चीज़ें हासिल नहीं हैं जो नेक आदमी को हासिल हैं, नेक सोच, सही ढंग से सोचना हासिल नहीं है, तो कोई फिक्र करने की जरूरत नहीं, सिर्फ इस्लाम के तालीमात पर अमल करें। इस्लाम ने उसे जो कहने को कहा है वो कहे, इस्लाम ने जो करने को कहा है वो करे, उन चीजों से रुक जाए जिसे इस्लाम ने रोका है, खुद ब खुद वो आदमी अच्छा बन जाएगा। समझे आप, इस्लाम गोया के एक छलनी है जिसके ऊपर गुबार आलू चीजें डाली जाती हैं, वो छल कर गुबार को निकाल देता है, डस्ट को निकाल देता है, और बाकी पाक साफ दाने ऊपर टिक जाते हैं। बिल्कुल वही मिसाल है इस्लाम की। एक लोग हैं जो कुदरती तौर पर अच्छे हैं, एक लोग कुदरती तौर पर अच्छे तो नहीं है, लेकिन अगर इस्लाम कबूल कर ले तो उनकी फितरतें पाक हो जाती हैं। बड़े बड़े जुहाद बने हैं मेरे दोस्तों, बड़े बड़े अल्लाह के औलिया ऐसे ही बने हैं। आपको क्या बताऊं मैं, बड़े बड़े लोग, फुज़ैल बिन इयाज़, आपने कभी नाम सुना है फुज़ैल बिन इयाज़? इनका लकब ही यह है कि यह आबिदुल हरमैन। इनका लकब क्या है? आबिदुल हरमैन। क्या मतलब? दोनों हरमैन में इबादत करने वाला, इतनी इबादत कि लोगों में मशहूर हो गए, लोगों ने इनका नाम रख दिया आबिदुल हरमैन। लेकिन ये असल में क्या थे मालूम आपको? एक लुटोरे, एक डाकू थे। अरब के सहराओं में लोगों को लूटते थे, लोगों के मालों को क्या करते थे, गसब करते थे। लेकिन जब एक मरतबा अल्लाह ताला ने इनको हिदायत की एक झलक दिखाई तो उन्होंने उस हिदायत को मजबूती से पकड़ लिया और अपने अंदर जो बुराइयां थी वो खुद ब खुद जाती रही और आदमी नेक बन गया। और ऐसा नेक बना कि दुनिया के चंद अच्छे लोग, चंद उबाद, चंद इबादत गुजार लोगों की लिस्ट में आ गया नाम उनका। समझे आप? तो शुरू में जो लोग इस्लाम कबूल किए वो लोग नेक फितरत पाकीजा नफ्स थे। उसमें से अबू बकर सिद्दीक काबिले जिक्र, और इनकी जिंदगी आगे आती रही और आपने कई बातें सुन ली। और नंबर दो, उस्मान बिन मज़ऊन। उस्मान बिन मज़ऊन एक सहाबी है। इनके ताल्लुक से आता है कि जाहिलियत में खुद लोग इनको इबादत गुजार कहते थे, हमेशा काबे के पास इबादत, कोई बुराई नहीं, कभी भी कोई गलत चीज इन्होंने नहीं देखी, ना की, ना शराब को कभी टच किया, बिल्कुल पाकीजा नफ्स। इसीलिए जब इस्लाम कबूल किए तो इनको गोया के एक बहुत बड़ा खजाना हाथ को मिल गया। इतने खुश हुए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे, पहुंचकर बोले अल्लाह के रसूल मुझे आप रहबानियत इख्तियार करने का जो है इजाजत दीजिए। रहबानियत जानते हैं आप? रहबानियत कहते हैं कि दुनिया के पूरे चीजों को छोड़ दें, खाने पीने पहनने इन तमाम ताल्लुकात से बिल्कुल कट जाए, सिर्फ अल्लाह के होकर रह जाए।
अगरचे के रहबानियत इस्लाम में नहीं है, नसाराने से शुरू किया था और शुरू करने के बाद उन्होंने मुंह की खाई, पीछे गिर गए। बहुत मुश्किल चीज है और इस फितरत के खिलाफ है, लेकिन इनका जज्बा इतना था कि फौरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, आकर बोले अल्लाह के रसूल मुझे रहबानियत इख्तियार करने का जो है आप मुझे मौका दे दीजिए, इजाजत दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इस्लाम में रहबानियत नहीं है मेरे दोस्त, इस्लाम में रहबानियत नहीं है, सिर्फ आप उन चीजों पर अमल कीजिए जिसका मैं जिक्र करता हूं, बस ये आपकी तड़प, ये आपकी प्यास के लिए काफी है। उसके बाद उस्मान बिन मज़ऊन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल साथ रहे, मक्की दौर में साथ, हर मरहले में साथ रहे। लोग नहीं जानते इनको, उस्मान बिन मज़ऊन को नहीं जानते, इसीलिए ये मदीने में आने के बाद वफात पाते हैं। अब्दुल्ला बिन मसूद का एक बेहतरीन वाकया है हदीस के अंदर, वो कहते हैं कि मैं रात में, रात के अंधेरियों में एक मरतबा उठा, जिहाद का मौका था, हम लोगों ने पड़ाव डाल रखी थी, सहरा में थे। जब मैं रात को अचानक मेरी आंखें खुली तो मुझे दूर से हिचकिचाने की आवाज सुनाई दी, गोया कि कोई आदमी रो रहा है और हिचकिचा रहा है। मैं उठा, टेंटों के दरमियान, खीमों के दरमियान ढूंढता हुआ उस आवाज की तरफ आगे बढ़ा। जब मैं आवाज की तरफ आगे बढ़ा तो देख रहा हूं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंखों से आंसू दरिया की तरह बह रहे हैं, उक-उक के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रहे हैं। उसके बाद दूसरे सहाबा भी हैं जिनकी तादाद कम थी, 10 के करीब थे, और कब्र खोदी जा रही है और उस कब्र के अंदर उस्मान बिन मज़ऊन को रखा जा रहा है, वफात पा गए थे। और जब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्र में उतरी, आप सल्लम ने कब्र में दाखिल हुए, दाखिल होने के बाद ये लाश को रखे और बहुत देर तक कब्र के अंदर खड़े रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों से दफन किया इनको, किसी को मौका नहीं दिया। फिर कब्र के बाहर आए, फिर मट्टी डाली आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंखों से पानी जारो कितार निकल रहा है। और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दफन करने के बाद दुआ करते हैं। अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं अय काश मैं मैयत होता, कहते हैं अय काश वो मुर्दा मैं होता, मुझे दफन किया जाता, ऐसी दुआ फिर कब नसीब होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ उठाकर अल्लाह की बारगाह में कहते हैं अल्लाह ये आदमी जन्नत का मुस्तहिक है, अल्लाह तू इसे जन्नत दे दे, अल्लाह इसके गुनाहों को माफ कर, इसके कब्र को तू मुअस्सा कर दे, कब्र को मुनव्वर कर दे। अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं कि मेरी जो है उम्मीदें और मेरी ख्वाहिशें थी अय काश मैं मर जाता और ये लाश मैं होता और मुझे दफन किया जाता और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझ पर ये दुआ पढ़ते। तो ये थे अब्दुल उस्मान बिन मज़ऊन, बिल्कुल शुरू के दौर में इस्लाम कबूल किए। और उसके बाद इसी कैटेगरी में उस्मान भी आते हैं, जो भी क्या थे बिल्कुल पाक नफ्स उस्मान बिन अफ्फान, वो आते हैं। उसके अलावा कई और सहाबा आते हैं, लेकिन ये एक कैटेगरी के लोग थे जो क्या थे, फितरती पाक थे। नंबर दो, कैटेगरी नंबर दो, वो सहाबा थे जिनको इस्लाम आने से पहले तौहीद की प्यास थी, इस्लाम आने से पहले तौहीद की तड़प थी, दीन इब्राहिमी में चलना चाहते थे। दीन इब्राहिम क्या है? हाँ, ये बात मुतय्यन है कि ये जो चल रहा है ये दीन इब्राहिमी नहीं, ये लात मनात हुबल हुज्जा ये दीन इब्राहिम का हिस्सा नहीं है, ये क्या चढ़ावे, ये क्या नजराने, ये हरगिज दीन इब्राहिम का हिस्सा नहीं है। दीन इब्राहिम एक अलग चीज है, लेकिन हमको ये चीज नसीब नहीं हुई, ये था इन लोगों का कहना, तब थी इन लोगों। और मैंने चार लोगों का जिक्र किया इससे पहले, नहीं जो क्या थे, तौहीद की प्यास थी उनको, उसमें से एक थे जिनका नाम ज़ैद बिन अम्र, जो रास्ते में उनको कबीले वालों ने मार दिया। इनके एक बेटे थे जिनका नाम सईद बिन ज़ैद, इनका नाम सईद बिन ज़ैद। इनको जब तौहीद की बात कान में आई, थोड़ी पूछताछ की और जाकर फौरन इस्लाम कबूल कर लिए, क्योंकि इन्होंने अपने बाप ज़ैद बिन अम्र से तौहीद की पूरी बातें सुने थे। अल्लाह की वहदानियत यही सही दीन है, और उनकी जो है बेइत्मीनानी, उनका इज़्तिराब, ये सब देखे थे। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात उनके सामने आई तो बोले कि यही तो था जिसका जिक्र हमारे वालिद क्या करते थे। फौरन गए, इस्लाम कबूल कर लिए। कौन, नाम क्या है? सईद बिन ज़ैद। कौन है? हाँ, हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के
बहनवी हैं, इन हजरत उमर की बेटी बहन जिनका नाम फातिमा, फातिमा बिनत खत्ताब के शौहर थे। आगे इनका जो है जिक्र इंशाल्लाह आएगा। एक नंबर दो इसी कैटेगरी के अबूजर अल गिफारी। अबूजर अल गिफारी आप लोग क्या जानते हैं? अबूजर अल गिफारी क्या है? अबूजर अल गिफारी गैर मामूली आदमी, गतफान कबीले के थे। इनको ये अपने कबीले में थे, अपने गांव में थे। इनको खबर मिली कि मक्के के अंदर एक आदमी है जो तौहीद की बात कहता है। ये खबर देने वाले इनके भाई थे। ये आकर इनके पास बोले कि भाई आप जो अमल करते हैं, अबू ज़र गफारी कहते हैं इस्लाम कबूल करने के बाद मैं जाहिलियत में ऐसे ही लंबा पड़ जाता था जमीन में और मैं इसे इबादत समझता था और मैं ये कहता था ऐ अल्लाह ऐ रब तू एक है मैं जानता हूं लेकिन तू कहां है नहीं मालूम मुझे, वो रास्ता दिखा। इस्लाम कबूल करने से पहले इनका रवैया था और बातचीत भी ऐसी थी। तो जब इनके भाई ने मक्के में बात सुनी, मक्के के जो है जब तिजारत के लिए गए मार्केट में घूमते फिरते थे तो इनके जो है कान में ये बात पड़ी तो फौरन जो अपने भाई को बता दिए, भाई साहब आपकी जो सोच है, आपकी जो जो है तरीका है, ये बिल्कुल ऐसे ही सोच का एक आदमी मक्के में निकला है, वो भी तौहीद की बातें करता है और वो भी इबादत की बातें करता है और अबू ज़र गफारी और सोने और चांदी दोनों के दरमियान जैसे सांप और मुंगूस, ये सोने चांदी दुनिया और इन दुश्मनी है, इनको नॉर्थ एंड साउथ पोले रिफ्लेक्ट होते रहते, खरीब नहीं आ सकते, पसंद ही नहीं करते इनकी नज़र में। इनकी नज़र में दुनिया क्या है, पसंद ही। और ये इनकी राय ये थी कि मुसलमान को चाहिए कि वो घर में एक टुकड़ा पैसे का ना रखे और इसका लिबास दो कपड़े में हो, झोपड़ी में रहे, अल्लाह अल्लाह करते रहे और आखिर को जो है पाले, बस ये इनकी राय थी। और इस पर ये बहुत जोर देते थे। तो जब हजरत उस्मान का दौर आया तो इन्होंने हंगामा शुरू कर दिया था, ये तुम लोग क्या कर रहे हो, ये दुनिया कहाँ से आ गई, ये तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता नहीं है। तो बड़े बड़े सहाबा की इन्होंने मुखालफत की। तो उस्मान ने इनको क्या कहा, आप जाकर जो अपने गांव में रह जाइए। उनको गांव को भेज दिया गया, वो अपने गांव में रहे आखिरी तक। और आखिरी तक यही तरीका था इनका, दुनिया पसंद नहीं करते थे, एक दो लिबास में पूरी जिंदगी गुजारी, एक खटोरे और एक प्याली में पूरी जिंदगी गुजारी और आखिरत अल्लाह अल्लाह का इनका जो है लक था, आखिर तक ऐसे ही रहे और ऐसे ही वफात पाए। अबू ज़र गफारी दुनिया बिल्कुल पसंद नहीं थी, बिल्कुल रिफ्लेक्ट होता था। ये सहाबा में बहुत बड़े सूफी हैं, सहाबा में बहुत बड़े जाहिद, बहुत बड़े वरा हैं, अल्लाह अकबर, ऐसा आदमी मिलता नहीं। तो जब उनके भाई ने देखा कि अबू ज़र गफारी आपकी मिजाज बिल्कुल जो है उस बात से मिलती है तो आप जाइए, आप जाकर जो मक्के में तलाश करें। अबू ज़र गफारी बोले कि नहीं, तुम जाकर उस आदमी के ताल्लुक से पूरे डिटेल से लेकर आओ। फिर उनके भाई गए मक्के में, फिर तलाशी हुई। चूंकि ये दौर क्या था, खुफिया था, तो इनको वो लोग नहीं मिले, यानी सहाबा नहीं मिले जो इस्लाम कबूल किए थे। बहुत तलाश की इनके भाई ने, लेकिन सिर्फ इनको इतने बातें मालूम हुई कि ये मोहम्मद जो है कुरैश का आदमी है और अगरचे के ये नए नए बातें कह रहा है लेकिन इसके अंदर अखलाक की जो है बातें, अखलाक की रोशनी मौजूद है, नेक बातें कहता है। इतनी बातें मालूम हुई और फिर जाए अपने भाई के पास, बोले भाई साहब मुझे इतनी जो है बातें मालूम हुई हैं, आप ले लीजिए। अबू ज़र गफारी मुतमईन नहीं हुए, फौरन घोड़ा लिए मक्के की तरफ निकले। मक्का पहुंचते हैं और अल्लाह ताला से उम्मीद है और अल्लाह ताला से इनका दिल लगा हुआ है कि अल्लाह ताला ज़रूर इनको मोहम्मद रसूलुल्लाह मोहम्मद अरबी से मुलाकात करवाएगा। देखिए तड़प, आपके दिल में जो तड़प है वो मिलकर रहेगा, आपकी तड़प नेक है, आप नेक सोच रहे हैं, खैर खाही आपके जहन में है, ज़रूर आपको मिलेगी अगरचे कि उसके रास्ते आपके सामने नज़र नहीं आते हों। उसूल है दुनिया का, आपके जहन में आपका दिल खैर चाहता है, नेक चाहता है और बिल्कुल सही रास्ते में है, लेकिन इसे हासिल करने के लिए रास्ते नहीं हैं, पूरे रास्ते बंद हैं, समझ में नहीं आता आप इसे कैसे हासिल करें, लेकिन आपके लिए अल्लाह ताला के ऊपर जो तवक्कुल है ये काफ़ी है, ये रास्ते आपको निकाल देगा। वो मैं तवक्कल अल्लाह फहुवा हस्बु, जो आदमी अल्लाह पर तवक्कुल करे वो उसके लिए बिल्कुल काफ़ी है। यरज़ुकुहु मिन हैज़ु ला यहतसिब, और यहाँ से रिज़्क़ ला कर देगा जहाँ से सोचा भी नहीं था, वहाँ से उसे मदद मिलेगी। तो अबू ज़र गफारी मक्के में दाखिल हुए, अब इनको उम्मीद ये थी कि भाई कैसे जाएं, लेकिन इत्तफाक से इनको एक छोटा बच्चा मिलता है,
जिसकी उम्र उस वक्त क्या थी, 9 साल के करीब थी, बिल्कुल से भी छोटे थे हज़रत अली, 8 साल के थे, उनसे मुलाकात होती है। अबू ज़र ग़फ़ारी बच्चा है बोल के पूछते हैं कि मैं मक्के के ताल्लुक से सुना कि एक आदमी दर ज़ाहिर हुआ है, उसका नाम मोहम्मद है, वो ऐसी बातें कहता है। अब हज़रत अली थे दिमाग के एतबार से चोटी के आदमी, छोटा बच्चा है लेकिन सोचता बहुत दूर की है। अब बोले कि हज़रत अली बोले कि वाह ये आदमी जो है हमारा आदमी है। बोले कि देखो भाई ये बात किसी और से मत पूछना, अगर किसी और से पूछेंगे तो उनको भड़का देंगे, अच्छा हुआ कि तुम मुझसे पूछ लिए बात, अब मेरे पीछे चुपचाप चलते रहना, अगर तुम मुझे देखोगे कि मैं झुककर मेरा चप्पल उठा रहा हूँ वहां से आप जो है दाएं मुड़ जाना, उसके बाद सीधा पहाड़ी में चढ़ जाना, आपको रास्ता मिल जाएगा। कुछ भी नहीं बोले, आगे बढ़ते गए हज़रत अली, पीछे अबू ज़र ग़फ़ारी आ रहे हैं, सामने हज़रत अली है पीछे अबू ग़फ़ारी है, छोटा बच्चा है जी। आगे बढ़े एक मोड़ पर पहुंचे, पहुंचने के बाद झुककर अपना चप्पल उठाए, पलट कर देखे कि बोले कि इस तरफ जाओ, उसके बाद हज़रत अली उसके बाद निकल गए पीछे से, मुड़ कर गए तो रास्ता कहाँ जा रहा था, सफा की पहाड़ी पर अरकम बिन अबी अरकम के घर को जा रहा था। उधर गए तो दस्तक दी, दरवाज़ा खोला गया, पूछे कि मोहम्मद कौन है, इधर रहते हैं क्या, बताया गया कि ये तो है मोहम्मद ही का जो है इलाका है। अंदर लेकर जाते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते हैं, बोलते हैं खलास अब कोई बात जो है तफसील की ज़रूरत नहीं है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी तौहीद और जो है नमाज सिखाते हैं। जैसे दो चीज़ें उनको जो है गोया कि दो हथियार, दो मजबूत तलवार मिल गई थी, बोले कि ये चीज़ें रखकर हम इस पहाड़ की इस घाटी में इस कोने में बैठे, इतनी बड़ी चीज़ें ये मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा, मैं जा रहा हूँ। कहाँ मैं जा रहे हैं, अब जा रहा हूँ मैं सफा में, जाकर उधर ऐलान कर ही रहूँगा मैं। आप सल बोले कि भाई आपको अभी इजाज़त नहीं है, बोले कि नहीं अल्लाह के रसूल, इतनी बड़ी चीज़ हकी बात और आप छुप छाप इधर सुना रहे हैं, ये बात कुछ हजम नहीं हुई। ये जाते ही सीधा जो है सफा की पहाड़ी पर चढ़ते हैं, चढ़कर कहते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह। जब ये कहना था, उस वक्त सफा जो है आसपास पूरे मार्केट का इलाका है, जब ये कहना था कुरैश के लोग इन पर उमंड पड़े और इनको इतना पीटा कि करीब थे कि मर जाते, लेकिन कुरैश का एक आदमी निकल कर आया, आकर बोला कि भाई ये ग़फ़ारी ये फलां कबीले का आदमी है, इसे मार देंगे तो आप लोगों की तिजारत नहीं हो सकती, क्योंकि लुटेरे कबीले हैं वाले थे, ये कबीला पर लुटेरा था तो सहरा में कोई बचकर नहीं जा सकता था इनसे, तो डरा दिया, तो कुरैश ने इनको छोड़ दिया, बोले कि तिजारत जाना है फिर फंस जाएंगे। तो उसके बाद अबू ज़र ग़फ़ारी उठे, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले कि भाई मैंने तुमको पहले बताया था ये काम जो है तुमको नहीं करना था, अब जाओ चुपचाप अपनी बस्ती को चले जाओ, चुपचाप अपने गांव को चले जाओ, जब हमारा मौका आएगा, देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, जब हमारा मौका आएगा हमको जो है ज़मीन हमवार होगी, हम आपको बुलाएंगे। तो अबू ज़र ग़फ़ारी चले जाते हैं अपने गाँव को, नमाज सीखते हैं, वज़ू का तरीक़ा सीखते हैं, तौहीद की चंद बातें सीखते हैं और चले जाते, फिर आते थे कभी कभार आते थे, चुपचाप मुलाकात करते चले जाते थे, यही तरीका था इनको इनके पास ये 3 साल के अंदर। तो ये दूसरे किस्म के लोग थे जो इस्लाम कबूल किए, जिनको शुरू से ही तौहीद की प्यास, रिसालत की प्यास, अंबिया के ताल्लुक से मालूमात थी। तीसरे किस्म के लोग जो इस्लाम कबूल किए वो कौन थे, बिल्कुल निचले कैटेगरी के लोग, गरीब लोग जिनके पास एक दिन का खाने का भी सामान नहीं था, गुलाम, मामूली से लोग। उसमें से कौन है, हज़रत बिलाल, अबू फुहैरा, आमिर बिन फुहैरा, और उसके बाद सुहैब और रूमी, खब्बा बिन अर्थ, ये सब क्या हैं, बिल्कुल मामूली लोग, यानी माशरे में इनकी कोई हैसियत ही नहीं है। अब हमारे माशरे में हम जो है मार्केट में टमाटे प्याज बेचने वाले, मार्केट में मऊस बेचने वाले, सड़कों में जो है मऊस बेचे, उनकी कोई अहमियत नहीं है हमारे नज़र में, देखते भी नहीं है, अगर कोई इंजीनियर है डॉक्टर है तो उसे नज़रों में चढ़ते हैं, वरना किसी को जो है हमारे नज़र देखती ही नहीं। बिल्कुल वैसे लोग थे, बिल्कुल मामूली से लोग। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे, इनको लेकर जाते थे काबे में, जाकर जो है उधर नमाज पढ़ा करते थे, छपकर इशराक की नमाज। तो कभी कभार उधर से कोई कुरैशी निकल जाता तो कहता कि हा उलाए मनल्लाहु अलैहिम मिन बैनी ना, ये लो इनको ये अहमियत हासिल है जो हमको हासिल नहीं, हम कुरैश, हमारा हसब नसब, हम कौन हैं, और ये मामूली गुलाम लोग जो है मोहम्मद की तायीद कर रहे हैं, बड़े हकारत से,
बड़ी जो है तजलील से कहा करते थे ये कुरैश के लोग। तो ये तीसरे किस्म के लोग थे मेरे दोस्तों जिन्होंने इस्लाम कबूल किया। ये तीन किस्म के लोग इस्लाम कबूल किए थे, कब? शुरू के 3 साल। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर आयत नाजिल होती है सूरह शूरा, सूरह शुआरा। एक है शूरा, एक है शुआरा। सूरह शुआरा नाजिल होती है, उसमें आयत नाजिल होती है अंजिर अशीरतकल अक्रबीन, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपने करीबी रिश्तेदारों को डराओ, दावत का हुक्म डराओ। फस्दा बिमा तुकमर व अरिद अनिल मुशरिकिन, जो भी तुमको हुक्म हो रहा है उस पर डटकर उतर जाओ। फस्दा बिमा तुकमर, मैदान में डटकर उतर जाओ और मुशरिकिन को अपने लिहाज में मत लाना, अल्लाह की मदद तुम्हारे साथ है, डटकर मैदान में उतर जाओ। ऐलान अल्लाह ताला की तरफ से, ऐसा ऐलान था जो क्या थी, पूरे मक्के की पहाड़ियां लरज गई। ये ऐलान, ये दावत का हुक्म जो सारी दुनिया की तकदीर और तारीख बदला गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म होता है कि आप खुलम खुला दावत करें, अब खुफिया नहीं, अब चंद लोग आ गए हाथ में, अब ये लोग मुकाबला कर सकते हैं। चंद लोग कितने हैं? 40, और बाज़ लोगों ने 40 से भी कम का जिक्र किया है। और मक्के में कितनी बड़ी तादाद है, बस्ती है, उम्मुल कुरा है, तमाम क़रियों की माँ है, कितनी बड़ी तादाद है। लेकिन अल्लाह ताला ने मुनासिब समझा कि ये तादाद बस है हक के लिए। तो इसे क्या मालूम होता है, लोग कम भी हों हक के लिए काफ़ी है, लोग कम भी हों हक कहने के लिए काफ़ी है। हक के लिए बड़ी बड़ी तादाद, बड़े बड़े जमातें हैं नहीं, हक के लिए चंद मुट्ठी भर लोग काफ़ी है। ये हुक्म, ये हिकमत पर गौर कीजिए आप, मक्के की पूरी बस्ती और तमाम कबाइल, कितनी बड़ी तादाद, उसमें अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 3 साल खुफिया दावत का हुक्म दिया और उसमें 40 से कम लोग इस्लाम कबूल किए। और जैसे ही ये लोग इस्लाम कबूल किए उसके बाद बरमला मैदान में उतरने का हुक्म, मतलब क्या अल्लाह का, ये लोग काफ़ी हैं, ये लोग बैकबोन है, ये लोग समझ जाएंगे। इसमें जो लोग इस्लाम कबूल किए ये लोग बिल्कुल क्या हैं, बिल्कुल पाकीज़ा नफूस हैं, पुर असरार बंदे हैं, ये लोग काम करेंगे अल्लाह का। तो हुक्म हुआ अल्लाह ताला की तरफ से, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कर सकते थे, हुक्म हो गया बस, अब कोई जो है ये नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम बनू हाशिम, बनू मखज़ूम और कुरैश के बड़े बड़े कबाइल को और सरदारों को अपने घर दावत के लिए बुलाते हैं, अपने घर दावत के लिए बुलाते हैं। उसमें अबू लहब, अबू जहल सब हैं, सब आते हैं दावत को, सब बैठते हैं दावत खाने के लिए। तकरीबन 70 से 75 तक के लोग थे, बैठते हैं, आप सल्लम सबको दावत दे रहे हैं, सब खा रहे हैं। अबू लहब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आता है, आकर कहता है कि मैं जानता हूँ तुम किस लिए जमा किए हो, तुम्हारा मकसद क्या है, क्या तुम ये चाहते हो कि तुम्हारे खूनी रिश्तेदार तुम्हारी मुखालफत करें, क्या तुम ये चाहते हो कि हमारे आबाई अजदाद की दीन को बदला दे, क्या तुम चाहते हो कि हम लड़कर मरे, खून खराबा हो। ऐसे वैसे बातें कहकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिल के जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को खराब कर देता है। आप सल्लम खामोश रह जाते हैं, दावत खत्म होती है, पूरे चले जाते हैं, कुछ भी नहीं कहते आप सल्लम। लेकिन चंद दिन के बाद फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते हैं कि अबू लहब की बातें जो है सुनने के काबिल नहीं है, ये सुनने से कुछ भी फायदा नहीं है। तो फिर जमा की, हजरत अली को हुक्म दिए कि जाओ सबको दावत दो। अब हजरत अली और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना तैयार किए और लोगों को रखे खाना, सब फिर आए, फिर खा रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए, खड़े होकर बोले कि ऐ कुरैश, तुम लोग जानते हो कि मैं कौन हूं और मेरी क्या मंजिलत है तुम्हारे दरमियान, आप लोग मुझे जानते हैं अच्छी तरीके से, मैं तुमको आखिरत से डराने आया हूं, मेरा मैसेज यह है कि तुम लोग मरने के बाद की जिंदगी से डर जाओ, और मुझे अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए रसूल बनाकर भेजा है। ये छोटा मैसेज था। उसके बाद कहते हैं ये मैसेज, ये मिशन है मेरा, ये रिसालत है मेरी, मैं इसे लेकर खड़ना चाहता हूं, इसे लेकर सारे दुनिया में फैलाना चाहता हूं, क्या तुम में से कोई है जो मेरा साथ दे सकता है। आप सासुर पूछ रहे हैं, कई लोग बड़े बड़े लोग बैठे हैं, बोले हैं बैठा, सब बैठे हैं, कोई कुछ भी नहीं कह रहा। बीच में से एक दुबला पतला छोटा सा नौजवान उठता है, उठकर कहता है कि अल्लाह के रसूल मैं तुम्हारे साथ हूं।
आप सल्लम जो है लिहाज में नहीं लेते, फिर ऐलान करते हैं कि कौन मेरा साथ देगा। हज़रत अली उठते उठकर कहते हैं, अल्लाह के रसूल, मैं दुबला पतला और मेरी पिंडियां छोटी हैं, मेरा जिस्म छोटा है, लेकिन मैं अल्लाह के रसूल आखिरी लम्हे तक तुम्हारा साथ दूंगा। तीन मरतबा आप सल्लम पूछते हैं और तीन मरतबा हज़रत अली उठकर कहते हैं। उस वक्त के कुरैश हंसने लगे, बोले कि ये छोटा बच्चा और ये आदमी क्या करेंगे, ये बच्चा और ये आदमी दोनों जो है जाहिलियत में बड़े बड़े कोई इसी पैसालार बड़े बड़े जो घुड़सवार नहीं थे, मामूली लोग हैं, ये लोग क्या करेंगे। हकारत की नज़र से जो है देखते हैं और बातें कहते भी हैं, लेकिन तारीख गवाह है यही दो लोग सारी दुनिया की तारीख को बदलाए हैं। तो उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश के अंदर खुलम खुला दावत शुरू करते हैं। जैसे ये कहना था, कुरैश के लोग गुस्से में आ गए, मुखालफत में आ गए, अदावत में आ गए। अभी अदावत पूरी नहीं दिखाए लोग, आपस में चहग में गोहियां चल रही थी, आपस में परेशान बातें चल रही थी कि ये क्या बातें कह रहा है मोहम्मद। चंद दिन गुजरते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखे कि बनु हाशिम के अंदर कोई असर नहीं हुआ, कुरैश के अंदर कोई असर नहीं हुआ, ऐसे ही ठस्से मस नहीं हो रहे। अचानक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफा की पहाड़ी में चढ़ जाते हैं, दिन का वक्त था और मार्केट लगी हुई है चारों तरफ, पहाड़ी में चढ़ जाते हैं और पहाड़ी में चढ़कर कहते वा सबाहा। ये ऐलान था जब भी कोई आदमी मुसीबत में पड़ जाए, मक्के के अंदर तरीका यह था कि वो सफा की पहाड़ी में चढ़ जाता है, चढ़कर कहता है वा सबाहा, क्या मुसीबत आई सुबह वक्त, ये मतलब है उसका, वा सबाहा कहता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चढ़ते हैं, चढ़कर फिर वही अल्फाज कहते हैं, कहते हैं वा सबाहा, तीन मरतबा पुकारते हैं। उसके बाद कहते हैं या बनी फहर, कौन फहर, कौन फहर, कुरैश, बारहवें बाप उनका नाम लेते हैं, या बनी फहर, या बनी अब्दुल मुनाफ, या बनी अब्दुद्दार, या बनी अब्दुल शम्स, या बनी उमैया, या बनी हाशिम, पूरे कबाइल के नाम लेते हैं, बनु आदि बनु तैम सबका नाम लेते हैं। सबको बुलाकर कहते हैं कि सब लोग जमा हो जाते हैं, सब लोग जमा हो जाते हैं। रिवायत में आता है कि अगर कोई आदमी नहीं जा सके तो अपनी तरफ से किसी आदमी को भेज दिया, यानी मक्के के पूरे लोग जमा हो गए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस ऐलान पर। और सब लोग जानते थे जो है मोहम्मद कौन है और इसका ये तर्ज नया है, तरीका नया है, क्या माजरा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है जब पूरे लोग जमा हो गए, पूछते हैं कि अगर मैं तुम लोगों को ये कहूँ, अगर मैं तुम लोगों को ये कहूँ कि इस पहाड़ी के पीछे शहसवार आ रहे हैं, घुड़सवार आ रहे हैं, जो चाहते हैं कि तुम लोगों पर छापा मारे, तुम लोगों को बर्बाद कर दे, अलस्तुम बिमुसद्दिकी, क्या तुम लोग मेरी बात नहीं मानेंगे। पूरे एक जबान होकर कहते हैं कि मा जर्रबना अलैका कदीबा, हमने कभी भी तुमको झूठ कहते हुए नहीं सुना, हमने तुमको कभी भी झूठ कहते हुए नहीं सुना। बाज लोग कहते हैं कि तुम तो अमीन है, तू तो सादिक है, ये बातें शुरू हो गई थी। उसके बाद आप सल्लम खामोशी इख्तियार करते हैं, फिर कहते हैं मैं तुम लोगों को आखिरत के अजाब से डराता हूं, जब तुम लोगों का इतना मुझ पर भरोसा है और तुम लोग जानते हो मुझे, तो ये बात भी सुन लो कि मैं तुम लोगों को आखिरत से डराना चाहता हूं, मरने की बात के अजाब से डराना चाहता हूं, उस आग से डराना चाहता हूं जिसके करीब तुम लोग मंडला रहे हो। खतरनाक ऐलान किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा ऐलान था कि पूरी पहाड़ियां नरस उठी, हवा गूंज उठा, कई लोगों के जिस्म में लर्ज तारी हो गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म में और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चेहरा भी लाल हो गया था। खतरनाक बात बोले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन पूरा कुरैश ठस से मस नहीं हुआ, ऐसे ही खड़े, कोई आदमी ना हां कह रहा ना कह रहा, सब खामोशी से सुन रहे हैं। इसके दरमियान शरीर तबी आदमी उठा, अबू लहब, उठकर कहा कि तब बन लक, ये कहता है कि तेरे दो हाथें टूटे, अलिहाजा जमा था ना, इसके लिए हमको जमा किया तूने, ये क्या बात है, ये क्या बहकी बहकी बातें कर रहा है तू। और याद रख लीजिए मेरे दोस्तों, अबू लहब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सगा चचा है और बड़ा चचा है, उम्र में बड़ा है, और खूबसूरती में यह आलम था कि इसका चेहरा सुर्ख हो जाता था और इतना गोरा था कि गोया के चेहरा पक रहा है शोलों की तरह, इसलिए लोगों ने इसे कहा, क्या कहा, अबू लहब, यानी शोलों का बाप, चेहरा जो इसका ऐसा दहकता था गोया के शोले दहकते हैं।
कहता है कि अलिहाजा जमातना, इसके लिए हमको जमा किया, कोई हमारे लिए काम नहीं था। ये कहकर जो है अबू लहब निकलता है, उसके पीछे पूरे कुरैश के लोग मन मनाते हुए चहमे गोया करते हुए बाहर निकल जाते हैं, कोई दावत को कबूल नहीं किया। मेरे दोस्त इस्लाम जिस पर हम और आप चल रहे हैं, शुरू में किसी ने कबूल नहीं किया। ऐसे देखिए आप सब चीख रहे हैं, पुकार रहे हैं, मुख्तलिफ तरीके इख्तियार कर रहे हैं। अब इसके बाद कोहे सफा का ये वाकये के बाद कुरैश अपनी पूरी ताकत से मुखालफत में उतरे और वो तमाम मुसलमान पिक्चर में आना शुरू हो गए जो इस्लाम कबूल किए थे। बोले कि तुम लोगों ने इस मोहम्मद के इस दिन पर इस्लाम जो है कबूल किया है, दिन को कबूल किया है। मारने लगे, पीटने लगे, मुख्तलिफ वाकयात पेश आए, वो इंशाल्लाह बाद में आएंगे। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये करना शुरू कर देते हैं कि जो भी सड़क में मिले, तरीका क्या है, जो भी सड़क में मिले, जो भी रास्ते में मिले, जो भी काबे में मिले, जो भी मार्केट में मिले, जो भी जो है बाजार में मिले, सबको दावत। यही काम है, नया चेहरा नजर आया उसे कहना, उसे निकला उसे कहना। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मरहला यहां तक पहुंच गया था, लोगों ने दीवाना कहने लगे। बोले कि दीवाना आदमी है, यही बातें कह रहा है सबके पास। अगर कोई आदमी अब आ जाए, सबको पकड़ पकड़ कर कहता रहे, तो लोग क्या कहेंगे, भाई दीवाना आदमी क्या होगा। ये मसला हो गया था आप सल्लम के साथ। जो भी मिला उसे बताए, जो भी मिला उसे बताए, कोई बचा नहीं था। ये तरीका था मेरे दोस्तों दावत करने का, आग लगनी चाहिए दावत में। दावत का काम लोगों की इस्लाह, इसके लिए बड़े जिगर चाहिए, मर्दों का काम है, औरतों का नहीं। इसलिए नबी अनबिया मर्द हैं, औरतें नहीं होती, नहीं संभाल सकते काम। आप दावत का काम करना चाहते हैं तो आपका जिगर इतना बड़ा होना चाहिए और आपके अंदर मर्दानगी होनी चाहिए। सबसे पहले दावत का काम मामूली काम नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोगों ने पागल कहा, मजनून कहा, साहिर कहा, जो चाहे जबान में गालियां सब दी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन ये खुदा का बंदा कभी भी किसी को उफ तक नहीं कहा, अपनी बातें मुख्तसर तौर पर बयान करता था। क्या तरीका था दावत करने का, पूरी पब्लिक अरबी है, कुरान पढ़ते थे बस, यही दावत है बस, खलास। कुरान पढ़ते, दूध का दूध पानी का पानी, मानने वाला उसी वक्त शहादत कहता, नहीं मानने वाला उसी वक्त चले जाता, सोचने में रह जाता, वो सोचने मजबूर हो जाता, ये क्या कलाम पेश किया इसने, गैर मामूली कलाम पेश किया। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरीके से दावत कर रहे थे तो कुरैश के नौजवान लौंडों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पड़ गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कंकरियां मारने लगे, पत्थर मारने लगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है पत्थर मारिए, आप जो भी मारिए, आप खून बह रहा है, कपड़े फट गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रास्ते में हैं, लोगों को दावत कर रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पुराना दोस्त था जिसका नाम गिमाद बिन सालबा, नाम क्या था, गिमाद बिन सालबा। यह आदमी थोड़ी जो है तिब जानता था, यानी मेडिकल जानता था, और कभी कभार झाड़ फूंक भी कर लेता था। जब उसने देखा कि मक्के में दाखिल हुआ, वो सऊद से आता था, यमन के करीब से आता था, मक्के में दाखिल हुआ, देख रहा है कि मोहम्मद का माजरा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पीछे पीछे जाता है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोशी जा रहे हैं, कुछ भी नहीं कह रहे हैं लोगों को, गैर मामूली सब्र जी, लोग पत्थर मारे, खून बहे आपसे और आप खामोशी जा रहे हैं, ऐसा कोई आदमी हो सकता है इस दुनिया में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोशी जा रहे हैं। जब जो है लौंडे जो है इधर बिधर हो गए तो ये आगे बढ़े, जिमात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ पकड़े, पकड़ कर किनारे किए, बोले कि क्या हो गया मोहम्मद तुझे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले कुछ भी नहीं हुआ। उसके बाद जिमात कहते हैं कि अगर तुझे कुछ बीमारी है, जैसे लोग कहते हैं कि तू पागल हो गया है या फिर तुझे कुछ साया हो गया है, मैं इसका इलाज कर सकता हूँ, तू इधर बैठ, मैं पढ़ कर फूंकता हूँ तुझे, यानी वो जो है जो झाड़ फूंक का जो तरीका था वो पढ़कर फूंकता हूं, हो सकता है साया निकल जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि ठीक है, किनारे लेकर जाते हैं, कहते हैं कि मैं नहीं, आप नहीं पढ़ेंगे बल्कि मैं पढ़ने वाला हूं, मैं पढ़कर सुनाऊंगा। मेरा मैसेज ये है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनु व नस्तगफिरु, ये पढ़ते हैं, जैसे पढ़कर खत्म करते हैं जिमात बोलते हैं कि क्या है, बोलते हैं कि यह है अल्लाह का कलाम जो मैं पेश कर रहा हूं और मैं अल्लाह ताला का रसूल हूँ। जिमात कहते हैं कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। नहीं, ये कलाम चूंकि ये शायर और ये जादूगरों की जबान, शायरी जबान जानते हैं, अब ये जो पेश कर रहा है ऐसा नहीं है, और इसके अंदर पूरी बातें ऐसी हैं जो दिल को छुपा रही है, फौरन इस्लाम कबूल कर लेते हैं। इस तरीके से इक्का दुक्का लोग इस्लाम कबूल करने लगे और कुरैश की मुखालफत दिन ब दिन बढ़ने लगी। क्यों कुरैश मुखालफत किए, अरबी जबान जानते थे
और कुरान की तासीर इसमें कोई शक नहीं, उसके बावजूद क्यों कबूल नहीं किए? इसके ताल्लुक से उलमा एक पांच रीजन पेश करते हैं। कहते हैं कि पांच रीजन हैं इस वजह से कुरैश ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दावत को कबूल नहीं किया। सबसे पहला रीजन ये है, सबसे पहला सबब यह है कि ये कौम कुरैश की कौम मक्के के अंदर 2000-3000 साल हो गए थे दीन से दूर होकर, बुत परस्ती फैलकर आम हो गई, दीन से बहुत दूर चले गए थे। जब उनको एक नई बात कही गई तो उनको एकदम अजीब लगा, और चूंकि ये लोग पुराने तरीकों को पसंद करते थे, आप अजदाद के तरीकों को पसंद करते थे, तो इन लोगों को ये नई बात हजम नहीं हुई। आज भी हम देखते हैं, आप चाहे दलाइल का अंबार खड़ा कर दीजिए, कुरान क्या आयतें अहादीस सब कुछ सामने पेश कर दीजिए, उसके बावजूद आपकी बात नहीं मानेंगे। क्यों नहीं मानते? बोलते हैं कि ये चीज हमारे नहीं है, हम इसे कैसे कबूल कर सकते हैं, हो ही नहीं सकता, बहुत मुश्किल, वाकई मुश्किल है, वाकई मुश्किल है। लेकिन थोड़ा गौर करें जी, आदमी अगर अक्लमंद है, खुली जहन का है, सोच सकता है, तो आसानी से कबूल कर लेगा। लेकिन मुखालफत में, अदावत में, नफरत में वो पहलू की तरफ गौर ही नहीं करते, यानी सोचने की तरफ जाते ही नहीं, सिर्फ मुखालफत में लगे रहते हैं। तो इस चीज को बताकर झाड़ कहे, अगरचे कि झाड़ है मैं नहीं मानूंगा, तू बड़ा तो नहीं मानूंगा, इस किस्म की अदावत आ जाती है, होता यही है। अदावत आ जाए आदमी आपकी बात नहीं मानेगा। इसीलिए ये अदावत को तोड़ने के लिए आपके पास अच्छे अखलाक होने चाहिए। अगर कोई आदमी आपसे बहस कर रहा है, आप उसे दलील दे सकते हैं, उसका जो है मसला खत्म कर सकते हैं, जबान बंद कर सकते हैं। लेकिन अगर आदमी कोई आपकी अदावत में आ जाए, दलील काम नहीं करेगी, उस वक्त क्या काम करेगी? अखलाक, उस वक्त आपके कैरेक्टर्स, आपके कैरेक्टर्स को देखेगा, एक मरतबा, दो मरतबा, तीन मरतबा, पांचवी मरतबा मजबूर हो जाएगा आपकी बात मानकर रहे। तो ये पहला रीजन, यानी पुराने दिन पर इतना अड़े थे कि उनको ये बात बिल्कुल नहीं लगी और इसके तरफ सोचने की तरफ मायल हुए ही नहीं थे कुरैश, ये पहला रीजन। दूसरा रीजन, दूसरा रीजन ये था कि उनके अंदर ये पुरानी कबली असबियत, कबाइल की असबियत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु हाशिम से हैं, बनु मखजूम और बनु उमैया और बनु जमह और बनु सहम और बनु तैम, बनु आदि, ऐसे मक्के के कबाइल हैं। अगरचे के कुरैश हैं लेकिन इनके दरमियान पुरानी असबियत चल रही थी, पुरानी असबियत, खास तौर पर बनु मखजूम और बनु उमैया और बनु हाशिम। इन तीनों को तो होता ही नहीं था बिल्कुल, इन तीनों को बिल्कुल बात चलती नहीं थी। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े बड़े दुश्मन कहां से हैं? बनु मखजूम से हैं, नंबर दो बनु उमैया। अबू जहल किसका है, कौन से कबीले का है? बनु मखजूम। इसीलिए एक आदमी जिसका नाम अखनस बिन शुरैफ था, वो एक मरतबा अबू जहल के पास जाता है, जाकर पूछता है कि तेरी पर्सनल राय, तेरी जाती राय मोहम्मद पर क्या है? तो अबू जहल कहता है कि मोहम्मद तो बहुत अच्छा आदमी है, मैं मानता हूं अच्छा आदमी है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन इधर असबियत, लेकिन बनु हाशिम वो रिफादा का काम करते हैं। क्या रिफादा? हाजियों खिलाते हैं पिलाते हैं, हम भी खिलाते हैं पिलाते हैं। बनु हाशिम उनके पास बड़े बड़े अच्छे अच्छे लोग हैं, हमारे कबीले में बड़े बड़े अच्छे लोग हैं बनु मखजूम में। बनु हाशिम उनके दरमियान बड़े बड़े मालदार हैं, हमारे अंदर भी बड़े बड़े मालदार हैं, वो लोग खिलाते पिलाते हैं, हम भी खिलाते पिलाते हैं। हुआ ये था कि जब हाशिम आए, हाशिम जो थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा, वो जब आए, ये बनु उमैया बनु मखजूम के लोग दब गए, चूंकि इतनी इनकी इतनी शोहरत हुई, ये इतने अच्छे अच्छे काम किए कि बनु हाशिम चमकने लगे, दूसरे कबाइल दब गए। अब कब जो है एक ही खानदान के लोग दब जाए तो अंदर खुद ब खुद अदावत हसद आ जाएगा, वो आ गया था। बनु हाशिम के बाद कौन आए? अब्दुल मुत्तलिब। ये जब आए तो और चार चांद लग गए, बिल्कुल बनु उमैया बनु मखजूम सब्जेक्ट में ही नहीं है, पूरा अरब इन्हीं को जानता है। अब बनु अब्दुल मुत्तलिब जब वफात पा गए तो उनके बेटे कौन? अबू तालिब। अबू तालिब वो जो है मेयार के आदमी नहीं है, बिल्कुल मामूली आदमी है, जो है बिल्कुल नरम आदमी है, और ये मालदार भी नहीं है, इनके पास माल भी नहीं है।
तो बनू मखजूम को मौका मिला कि वो क्या करें, वो जो पुरानी सरदारी छूट गई थी दोबारा उसे हासिल करें। इसीलिए जब जंगे फुज्जार पेश आया, उस वक्त सरदार कौन था, हारिस बिन उमैया, बनू उमैया का आदमी, कुरैशी ने, बनू हाशिम के नहीं है क्योंकि खत्म हो गई उनका दौर खत्म हो गया, अब्दुल मुत्तलिब वफात पाए, दौर खत्म हो गया, वो ताकत बाकी नहीं रही। और उसके बाद बनू मखजूम के बड़े बड़े लोग, वलीद बिन मुगैरा सरदार बन गया, सब राय और मशोरे का वही मरकज है। उधर आस बिन वायल, वो भी बनू मखजूम का है, वो भी बड़ा सरदार था। अब इधर अबू जहल, अमर बिन हिशाम, बनू मखजूम का, इसे जो है सरदारी नसीब हो गई। तो इस तरीके से बड़े बड़े पोस्ट में कौन आ गए थे, बनू मैया और बनू मखजूम के लोग आ गए। बनू हाशिम दब गए, कब से दबे हैं, अब्दुल मुत्तलिब के पास से दब गए। तो जब इनके दरमियान नबी उठा तो वही बात कहता है अबू जहल, कहता है कि हमने इतनी कोशिशों के बाद हमने फिर दोबारा सरदारी हासिल की, जब बनू हाशिम के लोग देखे कोई मैदान नहीं उनको, तो पैगंबरी का दावा शुरू कर लिए, क्या नहीं मानेंगे हम इसको, नहीं मानेंगे हम, ये सरदारी नहीं चलेगी, इसमें भी हम पीछे नहीं रहेंगे, नहीं छोड़ कर देंगे, हम जानते हैं मोहम्मद सही है, लेकिन बनू हाशिम नहीं मानते हम। बरमला ऐलान करता है अबू जहल, कहता है कि ये बनू हाशिम के लोगों को हम नहीं मानेंगे, चाहे जो भी हो जाए, ये असबियत कबीले की असबियत, वलीद बिन मुगैरा मखजूमी इसे गैर मामूली असबियत थी अपने कबीले की। सब जो है उकबा बिन अबी मुईद, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चोटी का दुश्मन था, उकबा बिन अबी मुईद, ये भी बनू मखजूम का था। और अबू सुफियान, जो जंगे बदर के बाद जितने भी लड़ाई पेश आई इसे बर्पा करने वाले कौन थे, ये अबू सुफियान थे, कौन से कबीले के थे, बनू मैया। तो कबली असबियत थी जो कुरैश को हक कबूल करने से रोकती, कबूल नहीं कर सके, यही असबियत थी। चाहे आप हजार भी दलाल दे, नहीं, असबियत, हमारा कबीला, हमारे लोग, हमको होना चाहिए, तुमको नहीं, ये कहना था इनका, ये दूसरा रीजन। तीसरा रीजन ये था कि इन लोगों की तबीयत ऐसी बन गई थी, अगरचे के बड़े बड़े सरदार हैं लेकिन अखलाक के एतबार से बिल्कुल गिरे हुए लोग। आस बिन वाइल, इसे जो जिना का आदत, जिना का जो है इसका रोजमर्रा का मशगला था। वलीद बिन मुगैरा, दूसरे जो बड़े बड़े जो सरदार थे, इनको झूठ तो इनके जो है खून में बह रहा था, लोगों के अंदर डाका डालना, जुल्म करना, ये इनका तरीका था। बनू मैया, बनू मखजूम के लोग बड़े बड़े लोग हैं लेकिन अखलाक बिल्कुल अखलाक से कोरे हैं। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मैसेज में तौहीद के बाद क्या है, सबसे पहले अखलाक की बुराइयों को पाक करें, अखलाक, नेकी पर उभारना, बुराइयों से रोकना, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैसेज था। जब देखे कि मैसेज इनके तबीयत से टकरा रहा है, जिना को हराम कह रहा है, फलां चीज को हराम कह रहा है, बोले कि भाई नहीं, नहीं चलेगा, हम तेरे दिन को नहीं मानते। ये तीसरा रीजन। चौथा रीजन, आखिरी रीजन ये है कि कुरैश को मालूम हो गया था कि अगर हम मोहम्मद का इस दीन को कबूल कर लें, ला इलाहा इल्लल्लाह कह दे, हमारी पूरी सरदारियां खत्म हो जाएंगी, उसके बाद मोहम्मद ही सरदार रहे। ये कहने वाले कौन है, बनू हाशिम के लोग भी हैं, अगर मोहम्मद को मान ले तो वो डिफॉल्ट सरदार बन जाएगा। नबी जानते हैं लोग, इब्राहिम को जो मर्तबा हासिल हुआ, मूसा को जो मर्तबा हासिल हुआ, ये नबी आ गए तो कोई दूसरा कोई सरदार नहीं है, बात ही नहीं, वही हैं, वही मरकज और महवर हैं, वही सेंटर हैं, पूरे लोग उन्हीं की तरफ लौटेंगे, ये जानते थे। इस वजह से इन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया। और पांचवा रीजन ये है, तमाम रीजनों के ऊपर ये है कि इनको अल्लाह ताला ने हिदायत देना नहीं चाहा, हिदायत इनके जो है तकदीर में नहीं था, और उसके बाद इनको तौहीद की बातें समझ में नहीं आ रही थी, इस वजह से इन लोगों ने इस दिन को कबूल नहीं किया। यही रीजंस थे कुरैश की मुखालफत के, ये पांच रीजंस उलमा ने इसका जिक्र किया है। इंशाल्लाह कल यानी आइंदा मजलिस में हम कैसे ये मुखालफतों की आंधियां, ये अदावत के सैलाब, ये मुसीबत, मसायब व आलाम के जो है बिजलियां सहाबा पर कैसे टूट पड़े, इनके दरमियान वो नफूस कुदसिया जो पाक नफ्स थे उन्होंने कैसे इस्लाम कबूल किया, ये इंशाल्लाह आइंदा की मजलिस का मौजू है। बस इसी से अपनी बात ख़त्म करता हूँ, अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हम और आपको दावत के मैदान में सरगर्म होने की तौफीक बख्शे।